We'll call on Meena again. We heard a little bit of it. I think we are hungry for more now, for a few more readings from your book. Meena Chopras. Thank you, Viraj. And a few more poems in Hindi. ये कविता नैनीताल से इंस्पायर्ड है तो ये मैं पढ़ना चाहती हूँ और इसका उन्वान है कुछ निशान वक्त के झील से झांकते आसमान की गहराई झील से झांकते आसमान की गहराई में बादलों को चुनती पहाड़ों की परछाइयाँ और घने पेड़ों के बीच फड़फड़ाते अतीत के पिछले चेहरे झरनों के झरझराते मुख से झरते मधुर गीत संगीत हवाओं पर बिखरी गेंदे के फूलों की सुनहरी खुशबू दूर कहीं सजदों में झुकी घंटियों की गूंज बांसुरी की धुन में लिपट कर चोटियों से धीमे धीमे उतरती सुबह की सुरीली धूप पानी में डुबकियां लगाती कुछ मचलती किरणें और उन पर छपक छपक चप्पलों से सांसें लेती जिंदगी की चलती नौका पानी की डुबकियों पानी में डुबकियां लगाती कुछ मचलती किरणें और उन पर छपक छपक चप्पलों से सांसें लेती जिंदगी की चलती नौका रात की झिलमिलाहटों में तैरती चुप्पियों की लहरें किनारों से टकरा कर लौटती उम्मीदों की ठंडी सड़क पर हवाओं से बातें करती किसी राहगीर के सपनों की तेज तापे हर एक हिल स्टेशन में एवरी हिल स्टेशन देयर इज अ ठंडी सड़क तो उसकी मिजरी है उम्मीदों की ठंडी सड़क पर हवाओं से बातें करती किसी राहगीर के सपनों की तेज दौड़ती टापे पगडंडियों को समेटे कदमों में अपने पहुंची है वहां तक जहां मंजिलों के मुकाम अक्सों में थम गए हैं झील की गहराई में उतरकर नींद को थपथपाते हुए उठती सुबह की अंगड़ाई में रम गए एक छोटी सी कविता जो मेरे पति को बहुत पसंद है उनके उसकी एक बूंद ओस में डूबता अंतरिक्ष विदा ले रहा है अंधेरों पर गिरती तुषार और कोहरों की नमी से और यह बूंद न जाने कब तक जिएगी इस लटकती टहनी से जुड़े पत्ते के आलिंगन में और यह बूंद न जाने कब तक जिएगी इस लटकती टहनी से जुड़े पत्ते के आलिंगन में धूल में जा गिरी तो फिर मिट के जाएगी धूल में जा गिरी तो फिर मिट के जाएगी कहाँ ओस की बूंद बस चुकी है कब की मेरे व्याकुल में एक कविता जो नसीम को पसंद है तो वो पढ़ लेती हूँ मेरी खिड़की के बाहर एक डूबता सूरज है जिसके रंगों को मैंने आंखों से छुआ और पलकों पे सजाया ये इंसिडेंटली पहली कविता है हिंदी की जो मैंने अपने संगम में बैठ के कनाडा में लिखी थी दिस इज द फर्स्ट पोएम व्हिच आई रोट इन कनाडा मेरी खिड़की के बाहर एक डूबता सूरज है जिसके रंगों को मैंने आंखों से छुआ और पलकों पे सजाया है रुकी हूँ उस पल के लिए जब ये रंग मेरे लहू में घुल कर मेरी नस नस में बहेंगे और ये नसें मेरे जिस्म से निकल कर मेरी रूह में बहेंगे मेरा सूरज कितने करीब है मेरे कि मैं अपने आंखों की रोशनी से उसके जिस्म को छूती रुकी हूँ उस पल के लिए जब मेरी रूह आंखों की रोशनी बनकर निकलेगी और सूरज सिमट कर मुझ में आ ढलेगा मैं क्षितिज बनकर
उन रंगों में नहा लूं, उस एक पल के सपने को लिए जी रही तो सिर्फ तुम्हारे लिए, तुम जो मेरी खिड़की के बाहर की जिंदगी की सरहद पर हर रोज टूट जाते हो, और मैं अपने खाली हाथों में तुम्हारे रंगों को बटोरे अंधेरों में खो जाती। इश्क कफन में लिपटा बादलों के छुपता सूरज अंधेरी कब्र में सो चुका था, न जाने कब से अपने आप से रूठा सूरज। एक आग के दरिया में बहते किनारे उफक के न जाने चलते रहे, इसके लिए दिन के ढल जाने तक कौन था यह, न जाने कब से खड़ा था जो सामने बाहें पसारे पौ के फटने और भोर के हो जाने तक, कब्र के फटने और कफन के उड़ जाने तक। ओस की बूंद में छिपकर बैठा सांसें लेता इश्क का कोई टूटा हुआ टुकड़ा है सब शायद, किसी बिसरे हुए गीत का कोई फटका हुआ मुखड़ा।